हमारी पृथ्वी 4 परतों से मिलकर बनी है। सबसे ऊपरी परत का नाम है क्रस्ट, दूसरी मेंटल, तीसरी आउटर कोर और चौथी इनर कोर। क्रस्ट परत की मोटाई लगभग 50 किलोमीटर है, जो अलग अलग परतों वाली प्लेटों से मिलकर बनी है, जिसे टेक्टोनिक प्लेट्स भी कहा जाता है। जब ये प्लेट्स आपस में टकराती है, रगड़ती है या फिर एक दूसरे से दूर जाती है, तब जमीन हिलने लगती है। इसे ही भूकंप कहा जाता है और इस भूकंप को मापने के लिए रिक्टर स्केल का इस्तेमाल किया जाता है। और आपको साइंस में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।